बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू फ़ातिमा किचन। आप देख रहे हैं फ़ातिमा यूट्यूब चैनल और मैं हाज़िर हुई हूँ एक छोटे से क्लिप के साथ। और इसमें मैं बना रही हूँ जी बिरयानी। और बिरयानी की फुल वीडियो मैंने अपने चैनल पे दी हुई है, आप उसको विज़िट कर सकते हैं। मेरे चैनल पर मुख्तलिफ़ किस्म के चावल बनाने का तरीका बताया गया है, जैसे कराची बिरयानी, चाइनीज़ राइस, इस किस्म के तमाम। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।